मल्टी मारता है। कोई ना, मल्टी मारता है। रास्ते से जा रहा हूँ। ये पीछे कहाँ से आ गया? डायरेक्ट से दो मारने हैं। गाइस डायरेक्ट से दो मारने हैं मेरे को। 11 किल किया मैंने अभी तक। मुझे डायरेक्ट से दो मारने हैं। सोचा दिया गया इसको मुक्के से मारेंगे ना। इनका लगा कौन हो जाता है यहाँ पे भाई। अभी यहाँ आगे बड़ा भर देंगे सब। भाई देख रहे हो ड्रैग मार दिए। एक सेकंड चलते हैं इसको ऐसे मारेंगे इसको। ब्रेक नहीं हो रहा गाइस। भाई मार कहाँ से रहा है चुका रहा है। अब मैं गाइस बस मुक्के से मारूंगा। कैसे मारेगा मैं। चलो भाई डायरेक्ट मेरी इतनी अच्छी नहीं लगती है। अब देखो भाई अगर मैं रेड नंबर नहीं मारा मेरा नाम भी द एम्पायर गेमिंग है। अरे ये क्या हो रहा है। हाँ भाई द एम्पायर गेमिंग नहीं आई है। क्या ही मारा था मैंने।
चलो गाइस, चलो ठीक है, बाय बाय गाइस। आई होप यू आर वाचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस। बाय बाय।